नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष तंवर। आज हम आए हैं हरियाणा के गांव सुंगरपुर और ये हैं जी रतन सिंह जी, जिनको वीडियो पहले भी बनाई थी कि जिनको बहुत ज़्यादा दिक्कत थी। आज बिल्कुल रेडी हैं। ये देखो जी, खेतों में आए हुए हैं और बिल्कुल ये आज कपास भी जान लग रहे हैं। हाँ। राम राम जी। राम राम सब राम राम। तो कि में दिक्कत दाकत रह रही है कि ठीक हो गई? मैं दिक्कत कौन मेरा मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बिल्कुल ठीक। सोई बाड़ी बुआण लग रहे हो आप तो? हाँ, बाड़ी बुआऊंगा। अच्छा, तड़का खुद ही काटूंगा जी। तड़के खुद भी इसकी काटोगे? हाँ। वाह जी वाह। कति देखो जी, जम्मा रेडी हो रहे डांगर हैं। भी चलाऊंगा। डांगर भी चराओ हो हैं? हाँ। अच्छा। हाँ। हम तो एक बार दिखाओ सबने चाल चूल के न जम्मा रेडी हो रहे हो आप तो? खूब। अच्छा, बगुन को तला के कोई हरकत को नहीं है? हाँ, टेमू टेम रोट खाऊं, लासी पीऊं हूँ, दही पीऊं हूँ। अच्छा, ये मतलब किसी भी प्रकार की कोई हरकत रह रही है को नहीं? जम्मा कोई हरकत नहीं। ठीक हो रहे हो? अब पहले तो जम्मा एक बार न्यू हो गए थे जनी खत्म होने में। 2 महीने तो जो खाट सही है, ये भी लिख रहा है, ये भी लिख रहा है। मन तो डॉक्टर मार के भेजेगा, बेटी जो 7 लाख खा गया मेरे। अच्छा, वो तो बेचारा इलाज तो कराया है आपका तो? इलाज करा, इलाज तो करा, वहीं चला दिया रे। वहीं चला दिया रे। तो ये भी आज जूस की बोतल हाल कर दिया है? जूस की बोतल पीने लग गया बाबा गया मैं तो। अच्छा अच्छा। अब उनने खून बढ़ाने चाहिए मैं। हाँ, खाट के चिप गए थे, जम्मा मरण हो गए थे तो जम्मा। न्यूज बात देखा कर दे भाई, कजरी कट जा कर कितनी बार में लिख रहा है, कितनी बार में लिख रहा है। तो ये रिजल्ट है जी आई प्लस का, यानी कि इनको दिसंबर में दी थी और दिसंबर में इनकी यह हालत थी कि बिल्कुल मतलब खत्म होने वाले थे। लेकिन अब ना भाई मरण जीवा है मन तो। मरेड़ा न जीवाया है। इन गेहूं की लावणी भी करी है। हाँ, दाव करवाई है। सिरसम काटी है इस किले में। इस किले में बाड़ी बुआण लाग रहे हैं। हम तो अचरज जमा रह गए, बाड़ी भी बुआण लाग रहे हैं। तो ये बाड़ी आपे चुगोगे रहे और कुर्चो का गाय जो तो मास्टर तो बगैर चकड़ी। अच्छा, दक्कत बुआई है तो 2 दिन हो गए, गेल नहीं हुई। 2 दिन हो गए गिल्ली पड़ के नहीं बाड़ी बुआई है। ट्रैक्टर वो बांध करवाई थी, दूसरे पे भिजवाई है। दूसरे पे भिजवाई है ट्रैक्टर का गल ना लमट रहे थे आप तो हैं? हाँ, तो गेल ना तो डांटे गेलने पड़े नोड़े छोड़े। ओले सोले। चलो, बहुत जबरदस्त रिजल्ट है जी। बिल्कुल ठीक हो चुके हैं। ये सुंगरपुर से हैं रतन सिंह जी। दवाई मेरे तो खूब लगी है। खूब लगी है, जम्मा जी गए और है। कीमा के का जो मन्ना तो मरेड़ा ठा दिया। हाँ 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 और करमाई बात है भाई। हाँ, यह तो सही। यानी कि सांस थे आपके जो बच गया आप? हाँ, से दाना पानी जान टावरा है, कर्म थे हाँ हाँ। इनका गांडू हूँ। तो ये हैं जी रतन सिंह जी, सुंगरपुर गांव